الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر أوله رحمة وعيشته مغفرة وآخره عتق من النار اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه رمضان شريف کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا اور عنایات کا مہینہ ہے. اس ماہ محترم کی ابتدا تھا انتہا جملہ احوال اللہ کی عبادت خوشنودی کی طلب اور رضا کی طلب پر مشتمل ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فضل و احسان سے اس مہینے میں شیاطین کو جکڑا ہوتا ہے اور انسانوں پر مسلمانوں پر عبادت کا رنگ غالب آ جاتا ہے. گناہگار اور مجرم بھی ایک حد تک اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے دوڑ لگاتا ہے, مسجد میں آتا ہے, نماز پڑھتا ہے, کچھ روزے رکھتا ہے, قرآن شریف بھی اٹھا لیتا ہے, تراویح میں بھی کھڑا ہو جاتا ہے. یہ سب ادائیں ہیں اس کی ایمان کی وجہ سے کہ وہ مومن ہے. محدثین اور متکلمین کا ایک اختلاف رہا ہے کہ گناہ کرنے کی وجہ سے لوگ ایمان پر رہ سکتے ہیں. بعض معتزلہ اور خوارج کا کہنا تھا اور پھر ان کے مقابلے میں محدثین نے بھی کہا کہ عمل صالح یہ ایمان کا جز ہے اور جو لوگ نیک عمل نہیں کرتے ہیں ان پر کفر کا اندیشہ ہے. متکلمین نے, جن کے بڑے امام ابو حنیفہ ہے اور سارے فقہا ہے اور ایک ٹھیک ٹھاک جماعت خود محدثین کی بھی ہے, انہوں نے کہا کہ نہیں, گناہ کی وجہ سے گناہگار ہی رہے گا, نیکیوں سے اور مقامات سے محروم رہے گا, لیکن رہے گا مسلمان. دو قسم کے مسلمان ہیں, ایک نیکیوں اور درجات کا مومن, وہ تو عالی مرتبہ ہے, اور ایک وہ جو صرف ایمان رکھتا ہے اور اعمال میں بہت ہی زیادہ خطیات, تقصیرات, گناہوں تک کا ارتکاب پایا جاتا ہے, یہ بھی مومن ہے لیکن پہلے مومن سے کم درجے کا ہے. جب کوئی مسئلہ پیش آتا ہے جیسے جہاد کی ضرورت پڑی تو وہ گناہگار بھی دوڑے دوڑے آتے ہیں کہ ہم بھی قربان ہوتے ہیں, انہیں بھی جذبہ آتا ہے, یہ دلیل ہے کہ وہ مومن ہیں اور مسلم ہیں. جب رمضان شریف کا مہینہ آتا ہے تو وہ بھی زور لگاتے ہیں بلکہ بہت زیادہ, دیکھ کے خوشی ہوتی ہے اور بڑی حیرانی بھی ہوتی ہے کہ خدایا پورے سال کوئی امیر البیان اور امیر الشریعہ بھی ان کو اس طرح جمع نہیں کر سکتا جیسے آپ کی قدرتی تکوینیات نے اس مقدس اور عظیم و شان مہینے کے احترام میں ان کو مسخر کیا ہے. دو تین باتیں افسوسناک بھی ہیں. ایک تو یہ کہ یہ جوش خروش اکثر عارضی ہوتا ہے, اور دوسرا یہ کہ اس جوش خروش کے نتیجے میں اس کو انعام ملے, وہ انعام اس کے ایمان اور اعمال کی استقامت کا ہو, کہ وہ واپس بدیوں کی طرف, برائیوں کی طرف نہ جائے. اور تیسرا یہ کہ ایسی کوئی سی کوشش اور تدبیر کی جائے کہ یہ گھر آئے ہوئے دوبارہ بے گھر نہ ہو جائے اور یہ اپنے بنے ہوئے دوبارہ بیگانہ نہ بنے.
और ये तौबे के दरवाजे पर सर रखे हुए पीछे न भागे। और ये इस अजीम और मुख्तरम महीने के शेदाई और कदरदान सहरी की दुआ से और इफ्तार की दुआ से और रोजे की तिलावत से और तरावी की मजलिसों से बहरमंद होकर के निकल सके, ये एक बहुत बड़ा मसला है। मुल्क भर और दुनिया भर के उलमा और मुदब्बिरीन और दानिश्वरों को इस मसले ने परेशान किया है। असल में इंसानी जिंदगी की कदर कीमत जानने और न जानने का एक फर्क हुआ है। जिन लोगों को जिंदगी की कदर का एहसास होता है ये बहुत बड़ी अमानत अल्लाह ताला ने दी है और बस किसी वक्त भी खत्म हो सकती है, वो फिर सच सच के कदम रखते हैं, उन्हें उठने बैठने में एहतियात रहती है। और जो समझते हैं कि बस हम होंगे और खाना पीना होगा, हम होंगे और हमारा घर होगा, और हम होंगे और हमारे कारखाने और दुकानें होगी, और हम होंगे ऐश इशरत होगी, तो ऐसा कमकल जो है ना वो आज भी गलती में मुबतला है और कल भी नुकसान उठाता है। मतिल कल अय्याम नुदाविल वा बैनना, जिंदगी कहां एक हाल पर रहती है। अभी मैं चंद दिन पहले बालाकोट गया था, हदीस शरीफ के खत्म में उन्होंने बुलाया था, तो मैंने अचानक फोन किया रात को, जहां कयाम था उस जगह का पूछा, दौड़ना कहा तो 700 फुट नीचे खाई में वो पड़ी हुई है। उन्होंने जिस एजाज शरफ और फख्र से बजाय मदरसे में घर में एक होटल में बिल्कुल मुत्तसिल के मेहमान को आराम मिले, तसल्ली से नींद आए, उनको पता था कि चंद महीने बाद इस ये जगह नीचे खाई का हिस्सा होगा, मालिकान नौकरान और मुतालिकीन सब उसी में। इंसान जब इतना बेइलम है और इतना बेखबर है अंजाम से, तो उसको जिंदगी के किसी चीज से धोखा लगना बहुत बड़ी कमजोरी है और खसारे की बात है। ये जज्बा तो ईमान की वजह से है कि जितना तावन पूरे मुल्क ने किया उससे दुगना तावन सिर्फ कराची ने किया है। ये तो यकीनन अल्लाह ने बहुत सारे मर्तबों में कराची को अव्वल नंबर दिया है। मोहम्मद इब्ने कासिम भी यहां आए हैं, रबी इब्ने सबी मुहद्दिस भी, मोहम्मद बिन कासिम 93 हिजरी में आए हैं, मोहम्मद रबी इब्ने सबी मुहद्दिस 157 में आए हैं, जो गुज्जू में दफन है, इमाम मोहम्मद के उस्ताद, जिनसे तिरमिजी में 6 हदीस हैं। इमाम मोहम्मद इब्ने जाफर 322 हिजरी में है, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतूत जमा किए सबसे पहले। कराची का पुराना नाम देबल है। और फिर जितने बादशाहान अरब और अजम यहां आए हैं, तो ये सेंट्रल रहा है, मरकज रहा है। उसका कुछ जिक्र शेख मोहम्मद आबिद सिंधी ने अवाइल तवाली के अंदर फरमाया है। फिर इस पर कुछ खजान भी रहा है, कुछ जमाने तक उजड़ा रहा है, बिल्कुल नामो निशान नक्शे में नहीं रहा है, ऐसा वक्त भी गुजरा है। और फिर जब ये आबाद होने लगे हैं, तो कराची के बड़े अकाबिर उलमा में हमारे उस्ताद मौलाना यूसुफ बनोरी एक आलमी मुहद्दिस थे, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद शफी और खतीब पाकिस्तान मौलाना इख्तिशामुल हक रहमहुल्लाह, इन बुजुर्गों की बरकत से भी शहर की बुनियादों में अल्लाह ने खैर डाली है। मसला यह है कि किसी जगह जब तकलीफ आती है उनका तावन करना ये तो है, असल सबक लेना है, इबरत लेनी है। किसी जगह के बारे में ये कहना कि यहां ये नहीं होगा, ये अकल की मसाफतों से बहुत दूर बात है। ऐसा डरे रहना कि हर रात को मैदान में निकल आए आज जलजला है, ये भी पकड़ है और मुआवजा है। अल्लाह ताला ने कहा है जो लोग शुक्र अदा न करें
فَعَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ, اللہ تعالیٰ ان پر خوف اور بھوک مسلط کر دے گا اور ان کے جسم کا لباس بن جائے گا. اللہ تعالیٰ سے خیر مانگی جائے, عافیت کی دعا کی جائے, اپنے شہر کے لیے بھی اور پورے ملک کے لیے, اور جہاں تکلیفیں آئی ہیں زیادہ وہاں کے لیے, وہ بڑے بیاس رہے اور بڑی پریشانی کے عالم میں. یہ سن کر کے باقاعدہ لوگ راستے سے گزرتے ہیں اور پہاڑ سے لاشیں گر کے آتی ہیں, جیسے پہاڑ لاشیں پھینکتا ہے ان کو نیچے کی طرف. اس قدر انسانی نقصان ہوا ہے اور بے حساب ہوا ہے, بیان سے باہر ہے. بیان تو ان کا ہوگا جو دیکھنے میں آئے, جو پہاڑ کا حصہ مٹی کا حصہ بن گئے ان کا بیان کون کرے گا. ایک گھر کے 17 کے 17 آدمی ختم ہیں, ایک فرد موجود نہیں. ایسے گھر کو میں جانتا ہوں. تو جب زندگی اتنی فانی ہے اور ہماری آبادی اور بلدیات اس قدر بے سر و سامانی میں ہے, یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ خدائی آفات کا مقابلہ مخلوق کہاں کر سکتی ہے. صدر صاحب نے اپیل کیا اور لوگوں نے اس پر بہت اچھا عمل کیا. یہ لوگوں کا اپنا جذبہ ہے, صدر صاحب کے بینگن اس میں نہیں بکتے ہیں. اپیل کے بغیر بھی مسلمان چوکس ہے اور ان کے ایمان کا تقاضا ہے کہ جس جگہ تکلیف آئے مسلمان اپنے بساط کے مطابق ان کی مدد کے لیے کمر بستہ رہ دیں. ہر موقع پر طالبان پر جب تکلیف آئی, اسی قوم نے جہاد کو ایسا اٹھایا ہے. یہ اور بات ہے کہ کچھ دیر کے لیے نتیجہ کمزوری کی شکل میں آیا, یہ اللہ کا نظام ہے. انسان جو کچھ کرے وہ وہیں پائے ایسا نہیں ہے. عمل الانسان ما تمنا, سورہ نجم میں, جو تم چاہو گے وہی ہوگا. فللہ الآخرۃ والاولی, دونوں جہان تو خدا کے ہاتھ میں, آپ کے ہاتھ میں تو نہیں. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ, تم اپنی بات کرتے, اللہ کہتے ہیں میں کہتے ہوں آسمان میں فرشتے ہیں, ان کی نہیں چلتی, ان کی چلتی نہیں. خدا کے پیدا کردہ فرشتے جو خالص عبادت والے, ذکر والے, تسبیح والے, فرمائے ان کی بھی سب باتیں نہیں چلے گی. بہت ساری سفارشیں وہ کریں گے, میں نہیں مانتا ہوں. استغفر اللہ استغفر اللہ. خدا کے قہر اور غضب سے ہر وقت ڈرے رہنا چاہیے, خیر مانگنا چاہیے, عافیت اور حفاظت کی دعائیں کرنا چاہیے. رمضان شریف کا محترم مقدس مہینہ بعض علاقوں کے لیے ملک کے نہایت تکلیف دہ, مصائب زدہ, شدائد سے پر ثابت ہوا ہے. یہ دنیا ہے, دنیا میں کسی کی عید ہوتی ہے اور کسی کے ہاں ماتم ہوتا ہے, کسی کے ہاں پیدا ہوتے ہیں اور کہیں سے رخصت ہوتے ہیں, کہیں شادی کی مبارکبادیں چلتی ہیں اور کہیں جنازے کے پلنگیں اٹھائی جاتی ہیں. اسی طرح یہ دنیا ہوتی ہے. دنیا کے نظام میں کسی کو امن نہیں. قرآن مجید میں ہے لہم دار السلام, وہ جنت کا نام رکھا ہے سلامتی کا گھر, وہاں کوئی غم نہیں ہوگا. اور جنت کی نعمتیں جب اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے تو کہتا ہے خالدین فیہا, ہمیشہ وہاں رہیں گے. کیونکہ دنیا میں کوئی جگہ ہمیشگی کی نہیں. سلطنت میں بادشاہ بیٹھا ہوا ہے اور چند دنوں بعد معلوم ہوا کہ نہیں رہا ہے. فورس اور فوج جو ملک کی سرحدوں کے لیے ہے, کچھ دنوں بعد پتہ چل جاتا ہے کسی اور ملک میں گرفتار ہو گئے. اسلحہ اور پلان جس پر فخر کیا جاتا ہے, پھر معلوم ہو جاتا ہے کسی اور ملک نے حملہ کر کے ختم کر دیا اس کو. دنیا کی کوئی نعمت, کوئی خوشی سوائے تین چیزوں کے, ایک ایمان, دوسرے نیک اعمال, اور تیسرا حسن انجام. بس حدیث شریف میں فرمایا الدنیا ملعون و ملعون ما فیہا,
दुनिया निकम्मी है और हर चीज यहां की घटिया है। इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। औ जिक्रुल्लाह, या अल्लाह का जिक्र। औ मा वाला, और जो इसको याद दिलाए। याद दिलाने वाले आलिम, जाकिर, शागिल, आबिद, जाहिद, सब कीमती हो रहा है। औ मा वाला, जो तुम्हें खुदा की याद दिलाए, खुदा के दीन सिखाए, खुदा की तरफ रगबत दिलाए, खुदा की अजमत से डराए, खुदा के अजाब से आगाह करे। वो लानत से बच गए, निकम्मापन से बच गए, तबाही से बच गए। दुनिया की तकालीफ और शदाइद भी वक्ती है, वो भी देर पा नहीं है। अल्लाह ताला जब कुरान मजीद में काफिरों की सजा का जिक्र फरमाते हैं तो कहते हैं जजाम मौफूरा, वहां जो पिटाई लगाऊंगा वो पूरी पूरी होगी। तो मुफस्सिरीन कहते हैं वो पूरी ही अधूरी। यहां की सजाएं जो कुफार को मिली वो भी दायमी नहीं है, दुनिया खुद दायमी नहीं है। तो इसकी कोई नेमत, कोई जहमत उसमें दवाम नहीं है, उसमें आरजीपन और फना पाई जाती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में कौमों की तबाही जिक्र करके फिर फरमाते हैं इन्न फी ज़ालिका लइबरतन लिउलिल अबसार, जिनकी अकल है, आंखें हैं, देखना जानते हैं, सोचने के लिए अकल है, उनके लिए सबक है, इसमें बहुत बड़ी इबरत है। इबरत इसको कहते हैं कि आदमी उन अवामिल से और दवाई से परहेज करे जिसकी वजह से वो वक्त आ सकता है। अल्लाह ताला के यहां अच्छे आमाल पर अच्छा नतीजा है, बुरे आमाल पर बुरी पकड़ है। आप एक शख्स को जानते हैं कि वो बदचलन है, आप एक शख्स को खुद जानते हैं कि वो चोर है। हजार लोग आपको कहे, आप उसे जानते हैं, आप कहते हैं रहने दे बस, आपका नौकर है, आपने इरादा किया कि मैं इसको इस रमजान शरीफ में 20,000 रुपए दूंगा। फिर आप देखते हैं कि वो इफ्तारी लाया है तो उसमें से चोरी किया, कपड़ा बाजार से मंगवाया उसमें से एक थान चुरा लिया, आपको पता चल गया, आप कहते हैं हां ये मुस्तहिक के इनाम नहीं है, ये तो बहुत ही ज्यादा कमजोर अखलाक का है। आप खुद देखें, हिसाब करें, जबकि आप उसका बातें नहीं जानते न उसके हवाई, अल्लाह तो सब जानते हैं। तो हम खुद किसी बदअमल से नेक तवक्को नहीं रखते, और एक दुश्मन, बदतरीन मुखालिफ, उसकी अच्छाई सामने आ रही है। तो आप अपने इरादे और आजम में नजरसानी कर लेते हैं। हदीस शरीफ में इसको इस तरह बयान फरमाया है, कोई शख्स जब कलमा पढ़ ले और मुसलमान हो जाए, अल्लाह ताला उसके 100 साल और 200 साल का कुफर माफ कर देता है। जाहिर कलमा पढ़ने के बाद कुफर कहां रहे। खुदा ताला की दोस्ती का सबसे बड़ा जरिया वो ईमान है और इस्लाम है। दूसरी हदीस इस उनवान की इस तरह है, असहुल कुतुब बुखारी में, लल्लाओ अफरहो बितौबते अब्दी, अल्लाह ताला बंदे की तौबे से खुश होता है। जिस तरह तुम में से एक शख्स सामान से लदी हुई सवारी के साथ जंगल में हो और अचानक उसको अंदाजा हुआ कि सवारी गुम हो गई है। कदीम जमानों में 100-200 मील सफर होते थे, दरमियान में कोई आबादी, कोई पानी का खतरा नहीं होता था, पूरा इंतजाम करके रवाना होते थे। अब 200 मील 300 मील का रास्ता बाकी है और एक घूंट पानी नहीं। उन्हीं इलाकों में तकलीफें पेश आई है, चश्मे खत्म हो गए, कुएं बंद हो गए, पानी का निजाम दरहम बरहम हुआ है। और इस दौरान भी, चटे और सातवें दिन भी, अल्लाह ताला मट्टी के मलबे से जिंदा इंसान निकालता है, आदमी हैरत करता है।
किसी को घर के थाने में 5-6 दिन बंद कर लो तो भी वो मर जाएगा, इस खौफ से मर जाएगा, कोई आ नहीं रहा। और मट्टी तले मलबे में दबना तो गोया के आलम कब्रिस्तान में जाना है, इससे भी ज्यादा खतरात है। लेकिन वो जात ऐसी सतूद ऐसे बात है कि हयात और रूह सिर्फ उसके कब्जे कुदरत में है। ये शख्स जिसकी सवारी खाने और पीने से लदी हुई गुम हो गई, बहुत तलाश किया नहीं मिली, अब ये शख्स समझ गया कि बस आखिरी लम्हा है, और मुंह कई दिन से खुश्क है, एक कतरा पानी का नहीं पहुंचा, जिस्म जवाब दे गया है, अजम खत्म हो गया है। एक जगह सर मट्टी पे रख के जैसे मरने के लिए तैयार हो, और इस दौरान इसकी आंख लगती है, जब आंख खोल के देखता है तो वही सवारी तमाम सामान से लदी हुई इसके सरहाने खड़ी। हरब जैसे गुम होते थे उनको समझाने के लिए उस तरह अल्लाह ताला के पैगंबर ने मिसाल दी। ये फौरन उठता है, खुशी में वो पानी खोलता है, खाना खोलता है, और फिर खुशी में कहता है कि या रब्बे अंत रब्बी वाना अब्दो का, ए मेरे रब आप सच्चे रब हैं और मैं तेरा गुनाहगार आजिज बनता हूं। हदीस शरीफ में फरमाया है कि खुशी की वजह से इसकी जबान से निकलता है कि अंत अब्दी वाना रब्बो का, आप मेरे बंदे हैं मैं तेरा रब। पता नहीं चलता ना, सूखी हुई जबान है, ऐसी चल पड़ी। लल्लाओ अफरह बे तौबत अब्दी, अल्लाह ताला इससे ज्यादा खुश होता है बंदे की तौबा करने से, ये वो गुनाहों से तौबा कर लेता है। रमजान शरीफ का महीना और मुल्क के अतराफ के ये शदाइद और हवादिस ये तौबे के बायस है। तौबा इसको कहते हैं कि जिस मासियत में जो मोमिन मुबतला है फौरन उसको छोड़ दे। नमाज न पढ़ना बदतरीन गुनाह है और जुर्म है, उससे तौबा की जाए। जमात का ख्याल न रखना बड़ा गुनाह है, पाबंदी का आजम व अहद किया जाए। घरों में पर्दा न होना बदतरीन गुनाह, फराइज का तर्क, लानत तक बेपर्दों पर आई है, उससे तौबा की जाए। घर की खवातीन को शरी दोपट्टा और बुरका उड़ा दिया जाए। कारोबार में जो हरामकारी है धोखाबाजी है उससे तौबा की जाए। हलाल कमाने और खाने का आजम किया जाए। औलाद की तालीम और तरबियत में शरई उसूल और तालीमात को बुनियाद बनाया जाए। खुद अपनी जिंदगी पर भी नजर करम डाली जाए। चेहरे मुबारक को पैगंबराना सुन्नतों के मुताबिक मुनव्वर किया जाए। कोई गुनाह नहीं है, बहुत बड़ी सुन्नत है। दाढ़ी मुंडे दाढ़ियां रख ले, दाढ़ी रखने के आहद कर ले, दाढ़ी रखने की दुआ मांगे। द कुंड जोया सुखो बोया, किसी कोने में तो तौबे के आ जाए। छोटी दाढ़ियां रखी हैं बाबा जानों ने, दाढ़ी है लेकिन बढ़ नहीं रही। खजान गुजर के बाहर आ जाती है, जमीन सरसब्ज हो जाती है, इनका चेहरा उसी तरह ही है, दो चार बाल दिखाने के। ये गंजियां पंजियां दाढ़ियां इसको मर्दानावार कर ले, उससे चेहरे को सरसब्ज कर ले। शैतान कितना बड़ा दुश्मन है, उनको सिखाया है कि बहुत वक्त है, मौलवियों ने दाढ़ी रखी तो क्या किया, क्या फर्क पड़ता है, उनको कहां मुंडाते जाओ। वह नबियों की सुन्नत का मसला है, मौलवियों का नहीं है। मौलवी कौन होता है, मौलवी तो जराए है। जिस पैगंबर पर आपका ईमान है और जिसकी सच्चाई मानने से आप मुस्लिम कहलाते हैं, और जिसकी शफात के बाद आप जन्नत जाएंगे, और जिनके कामिल तस्दीक से कब्र में मुनकर नकीर से तेरी जान छूटेगी, उस जलीलुल कदर रफीउल मर्तबत अजीमुल शान खैरुल नास सैयदुर रसूल व नबीयीन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दाढ़ी मुंडे हमारा सरमाया है, हमारे भाई है, ये सब दाढ़ियों वाले उनसे निकले हैं। कोई तैयार दाढ़ी के साथ नहीं आता, किसी की मेहनत से ये खूबसूरत बड़ी बड़ी दाढ़ियां बनी है। उलमा और बुजुर्गों ने तारीखियों में जलमतों में
मुश्किलात को सह कर ये मसाइल बयान किए हैं। शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, अल्लाह एक न एक दिन मोमिन मुखलिस को अमल की तौफीक दे ही देता है। इसी तरह नौजवान सरमाया है, अल्लाह जल्ल जलालू उनकी जवानियां महफूज फरमाए हर आफत से, हर मुसीबत से, हर बरस से, खासकर गुनाह मासियत से। वो जवानी से सुधर के चले, पंच वक्त नमाजों के, जमात के, दाढ़ी के, शरी लिबास और मुआशरे के पाबंद बन के रहे। फजूल लोगों की बातों में ना आए, वो वक्ती मेहमान है। उनका टरफर चंद रोजा है, उनकी बेख बुनियाद निकल जाएगी। दीन रहेगा और दीन वाले रहेंगे, दीन रहेगा और दीन की बातें रहेगी, दीन रहेगा और दीन पर अमल के कदरदान रहेंगे। बाकी चंद रोजा मेहमानों की तरफ तवज्जो ही ना दे, उनके लिए हिदायत की दुआ करे, आफियत तो खैर की दुआ करे कि वो भी अपनी जिंदगी इस्लाम के सांचे में डालने का आजम करे, शैतानों की चापलूसी से तौबा करे, अपने अल्लाह के सच्चे पक्के पुख्ता आबिद जाहिद बने। एक बच्चे का जहन बन गया है, पंच वक्त नमाजों में आता है और दीनी बातें सुनता है, दाढ़ी आई तो रखने लगता है, उसके घर में हंगामा शुरू हो जाता है। ये मुसलमानों का घर है, ये लोग अपने पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह को खातम नबीन मानते हैं। ये उस घर में शोर हंगामा हो रहा है जिस घर में कुरान आसमानी किताब माना जाता है, पैगंबर की सुन्नत मशाल राह मानी जाती है। ये हंगामे और शोर तो जापानी और जर्मनी, बरतानवी और अमरीकन करेंगे, मोमिन को क्या जेब देता है। किसी बेटे या औलाद के दीन पर खफा होना ऐसा है जिस तरह कोई नबी के वजूद का इनकार कर ले। हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुल अंबिया वल मुरसलीन है, आपके बाद क़यामत तक कोई नया नबी नहीं आएगा। नबियों के कायम मुकाम जानशीन, उनके आमाल और हुस्न खिसाल से आरास्ता पैरास्ता उम्मत पैदा होगी। दर जवानी तौबा करदन शेवा ए पैगंबर, जवानी से तौबगार होना, सालेह होना, नेक होना, ये तो अंबिया की शान है। नबी जब मां के पेट से पैदा होता था तो पाक साफ होता था और नबी कभी भी गुनाहों का साथ नहीं देता था। नबी से ननबूत से पहले और ननबूत के बाद छोटा बड़ा कोई गुनाह नहीं होता था। अगर अल्लाह ताला ने नेक बच्चे नेक घर में या गुनाहगारों के जिस्म जान से पैदा किए, उनको हर वक्त खुदा के सामने सिजदे शुक्र करना चाहिए कि अल्लाह हमें देख, हमारी जिंदगी देख और ये तेरा करम और एहसान देख कि आपने मेरे घर में ये फरिश्ता सिफत इंसान भेजा है। यही आपका सरमाया बहुत है। दुनिया के लोग दुनिया कमा के आपकी आंखों के सामने भुज जाएंगे, बेअसर और बेवसीला हो जाएंगे, लेकिन दीन का असरा जैसे जैसे आखिरत के करीब होते हैं बढ़ता जाएगा। दीन की खैर और बरकत तो असलन आखिरत के लिए है, दुनिया में तो उसके नुकूश है, इबारात है। जिस तरह एक नोट आपके हाथ में, ये जी $100 है, ये 500 रियाल है, ये 1000 दिरहम है, नोट ही है, लेकिन उसमें ऐसी ताकत डाली गई कि जब वो बाजार में बैंक में कहीं जाएगा अपनी ताकत दिखा देगा अपने मौके पर। आमाल सालेहा के लिए आखिरत मुकर्रर है, वो उसकी मंडी है। ऐसी जगह भी है जहां पर टमाटर बैंगन कोई खरीदता ही नहीं, ऐसी जगह भी है जहां 40-40-50 रुपए किलो मिलता है, वो मंडी नहीं है, ये मंडी है। अल्लाह ने इसलिए नेक आमाल पर कहा है कि आखिरत में तुम्हें सैराब करूंगा, वो इसका असल मकाम है। आखिरत पर ईमान ईमान का बुनियादी हिस्सा है। और बिल आखिरत हम योकिनून, आखिरत का यकीन जरूरी है कि ये जहान, ये जिंदगी, ये दुनिया, ये खुशियां, ये बिल्कुल वक्ती है। और हम देखते हैं पूरे पूरे शहर मिटते हैं, पूरी पूरी बस्तियां और आबादियां जमीन बोस होती है, तो ये दुनिया क्या चीज है। खुदा ताला के लिए 10 शहर और सारा जहान एक है। वमा अमरु साअत इल्ला कलमहिम बिल बसर औ हुवा अक़रब,
फरमाते हैं मेरे लिए क़यामत कायम करना कोई मसला नहीं है। ऐसा समझो जैसे आंख झपकना, इससे भी ज्यादा तेज हो तुम निजामे बयान। वमा अम्रु साथ इल्ला कलमहिम बिल बसर औ हुवा अक़रब। मेरे लिए क़यामत कायम करना क्या है? क़यामत बरहक है, मौत बरहक है, आखिरत का सफर बरहक है। कोई न माने तब भी मरेगा लेकिन शर्मिंदा होगा, उम्र भर के लिए जलील ख्वार होगा। जो माने और फिर तैयारी न करे, बहुत अफसोस का मकाम है कि जिसको पता और यकीन है कि कल मेरा सफर है और उसने तैयारी कोई नहीं की, यकीनन नुकसान उठाएगा। अल्लाह ताला ने आमाल को जोरदार बनाने के लिए और आमाल की तवज्जो दिलाने के लिए और आमाल अच्छी तरह कराने के लिए कुरान नाजिल किया, नबी मासूम को भेजा, नमाजें फर्ज फरमाई, जकात, रोजा, हज, तमाम फराइज कतिया यकीनिया फर्ज फरमाए। शहर रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, ऐसा मुकद्दस और मुबारक महीना नसीब फरमाया जिसमें लोग नमाजों की मशक करें, पक्के नमाजी बन जाएंगे, मस्जिदों में आने की आदत अपनाएं और अल्लाह से दुआ भी मांगे और अपनी गैरत और तौफीक की तलब भी करें। अल्लाह उनको मस्जिदों में आने जाने नसीब कर देगा। हलाल अपनाने और हराम से बचने का पुख्ता आजम करे, अल्लाह उसको कभी भी हराम नहीं खिलाएगा। वला यर्दा ले बादेल कुफर, अल्लाह तो नाजायज कामों को पसंद नहीं करता, उससे तो बाज रहना ऐन बंदगी और कमाल इंसानियत। बहुत सारे मसाइल हैं और तफसीलात है। जकात के सिलसिले में अक्सर अहबाब पूछते हैं, कुछ मसाइल तरावी के बाद बताए जाते हैं और कुछ मसाइल फजर में दुआ से पहले एक आध बात होती है। और जिंदगी रही और खैर वाफियत रही तो आने वाला जो जुमा है उसमें जकात की मुकम्मल तफसील इस शान से कि इंशाअल्लाह ताला आपको मजीद पूछने की हाजत नहीं होगी। पूरे अमवाल और उनके जराए जकात जिन पर फर्ज होती है वो असबाब और उनके वजू फर्जियत की किस्में, अस्हाबुल अमवाल और उनके मुस्तहिकीन, वो सब बताया जाएगा। तकलीफ ज्यादा लोगों को जकात देना इससे मना नहीं किया है, बल्कि यूं कहा है कि जकात मुस्तहिक को पहुंचना जरूरी, जकात मफरूजा नहीं है, कती चीज है। कैसे ही आपने कहीं डाल ली इससे जकात नहीं होती। जकात जिसके सपुर्द हो वो वकील जकात का बनेगा। और जकात मुर्दे के कफन दफन में नहीं लगती, तो ऐसे मकामात पर जकात सर्फ नहीं होगी। और चीजें हो जाए, जकात गरीबों को, बेघरों को, मुसीबत जदों को, जख्मियों को, तकलीफ वालों को, उन पर खर्च हो, उनका खेमा खरीदा जाए, उनके कपड़े, उनका खाना, उनका घर, ये सब खर्च हो सकती है। लेकिन जकात मस्जिद में सर्फ नहीं होती, जकात मदरसे में और वो भी मुस्तहिक तलबा तक पहुंचती है। उनके वज़ाइफ, उनके तालीमी अखराजात, उनका अक्ल शोर, ये तमाम मसाइल जकात से होते हैं। जकात एक फरीजा है, उसका इत्मीनान जरूरी है। बस इतना सा मसला है, बकिया तफसील इंशाअल्लाह ताला कुछ हस्ब मामूल तरावी के बाद और ज्यादा इंशाअल्लाह आने वाले जुमे को अर्ज करूंगा। व आखिर दावा सबही अजमई रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। दुआ फरमाए ज़लज़ला ज़दगान के लिए, अल्लाह इमदाद फरमाए। मुसलमानों का तावन व इमदाद उनके लिए मुफीद साबित हो। जो फौत हुए हैं अल्लाह शुहदा व सुआदा बनाए। जो तकलीफों में हैं अल्लाह उनकी तकलीफ रफा दफा फरमाए। मुसलमानों के ईमानी जज्बात, दर्द दिल का तावन, बड़ा चढ़ा के जोश व खरोश, खालिस मुखलसाना है ईमान की कैफियात है, अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाह पूरे आलम के मुसलमानों को आराम और राहत की जिंदगी नसीब फरमाए। आईन शरी नाफिस फरमाए। अग्यार और उनके मजमूम आसार से उम्मत मरहूमा को बचाए। अल्लाह हमारे मुल्क व मिल्लत की हिफाजत फरमाए। हुक्मरानों की गलत रेशदवानियों से और मगरिब के नाकारा अवामिर से अल्लाह मुल्क व मिल्लत और मुसलमानों की इज्जत रफ्त की हिफाजत फरमाए।
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه. آج کل سی ڈیز کے اندر قرآن پاک موجود ہوتا ہے، اگر وہ گر جائے تو صدقہ دینا چاہیے، جس کو یہ لحاظ ہو وہ صدقہ دے. بس 10-15 کلو آٹا یا اس طرح اتنی قیمت کا گھی یا چینی اناج دیے جاتے ہیں ہمیشہ. زنیرہ کے معنی ہیں شان و شوکت والی. بعض علماء کہتے ہیں کہ مشکات شریف میں کہ حضرت وتر کے بعد دو رکعت نفل بیٹھ کر ادا کرتے تھے. یہ دو رکعت امام بیہقی کہتے ہیں کہ منسوخ ہو چکی ہے. ملا علی قاری کہتے ہیں کہ وتروں کے بعد نہیں، وتروں سے پہلے پڑھتے تھے. مولانا انور شاہ صاحبی فرماتے ہیں. ترمذی شریف میں یہ دو روایتیں ہیں، لیکن دونوں متکلم فی اور حد درجے منکر، کمزور ہے، ناقابل عمل ہے. حکم جو نبی کا ہے کہ وتر آخری نماز بناؤ وہ زیادہ قوی ہے. پھر حضرت کا فرمانا کہ وتر اخیر میں پڑھو، آخری نماز بناؤ، اور حضرت کا پڑھنا، اس میں فرق ہے. کیونکہ قول شریعت ہے، فعل ہر وقت شریعت نہیں ہوتا. جیسے نبی کا حکم ہے کہ ایک وقت میں 4 سے زیادہ بیوی امت نہیں رکھ سکتی، لیکن خود آپ کی وفات کے وقت 9 بیویاں تھیں. تو فعل نبی کا اس وقت حجت ہے جب اس کے مقابلے میں قول نہ ہو، اور یہاں قول موجود ہے کہ وتر آخری نماز ہے. اس لیے فعل ملنے کے باوجود قول کی وجہ سے وتروں کے بعد نفل مناسب نہیں. بعض لوگ رمضان میں تراویح کے بعد رات کو بھی نوافل کا اہتمام کرتے. امام ابو حنیفہ کی فقہ میں سوائے سنت تراویح کے کسی نفل کی جماعت حرام، گناہ کبیرہ ہے. خواہ صلاۃ تسبیح ہو یا قیام اللیل ہو، اس کا گناہ لکھا ہے کہ صلاۃ النافل جماعتا مکروہۃ کراہۃ التحریم، ابن عابدین رد المختار میں لکھتے ہیں. تو پھر گناہ، اور وہ بھی رمضان شریف میں، اور نفل کے بہانے، یہ شیطان کی بہت بڑی سرزنش ہے. ہم قرآن شریف پڑھ کر والد، نانا، نانی، دادا، دادی کو بخشے تو کیا سب کو پورا پورا ثواب ملے گا؟ کیا اولاد کی ہر نیک کا ثواب والدین کو ملتا ہے؟ صحیح بات یہ ہے کہ ثواب بٹ کر پہنچتا ہے. ایک قرآن مجید پڑھا ہو، 30 بزرگوں کو بخشا، ایک ایک بارے کا ثواب ملے گا. اور زیادہ بہتر یہ ہے کہ والدین کے لیے مستقل ہو، دیگر اعزاء کے لیے مستقل ہو. یہ کہنا کہ سب کو برابر ملے گا، یہ کمزور مسئلہ ہے. قوی بات یہ ہے کہ ثواب بٹ کر پہنچتا ہے. ہماری مسجد میں تراویح کے نماز کے دوران بیچ میں 3-4 صفحے چھوڑ کر پیچھے سین میں کھڑے ہوتے ہیں، تو کیا ان کی نماز ہو جائے گی؟ اس طرح تو نہیں کرنے چاہیے صفحے چھوڑ کر، اگر ہو بھی جائے گی تو مکروہ ہوگی. مسجد کے امام صاحب وتر کی 3 رکعت میں سورہ فاتح کے ساتھ 2-3 سورتیں ملا کر پڑھتے ہیں. آئے یہ جائز تو ہے لیکن مناسب نہیں ہے. سنت طریقہ 1 رکعت میں 1 سورت ہے. امام صاحب 4 رکعت تراویح کے بعد بیٹھتے نہیں، یہ بلکہ اکٹھے 12 رکعت کے بعد 10 منٹ کے لیے، وہ بالکل غلط، خلاف سنت. اتنا بڑا جرم ہے اس کا کہ امامت سے ہٹایا جا سکتا ہے. ہر 4 رکعت کے بعد وقفہ کرنا یہ سنت طریقہ ہے. 12 رکعت کے بعد یا 20 رکعت کے بعد بیٹھنا بدعت لکھا ہے کہ 20 رکعت کے بعد بیٹھے نہیں، فوراً وتر پڑھے. ایسے لوگ امام بنے جو امامت کی ابجد سے واقف نہیں ہے. آج ہماری مسجد میں امام نے فجر کے 2 رکعت کے رکوع میں قیام کے بعد سجدے سے پہلے بہت لمبی قرآنی دعائیں اور درود پڑھے، پھر سجدہ کر کے فجر کی نماز پوری. کون سی نماز کہلاتی؟ قنوت نازلہ پڑھی ہوگی مسلمانوں کے لیے، جائز ہے. تکلیف کے وقت قنوت نازلہ 2 رکعت میں رکوع کے بعد پریشان حالوں کے لیے دعائیں مانگی جاتی. عدت میں خاتون رنگین کپڑے، خوشبو اور سونا استعمال نہیں کر سکتی. عورت کی عدت 3 حیض ہے، جی ہاں، طلاق کی عدت 3 حیض ہے، وفات کے 4 مہینے 10 دن ہیں. تبلیغ والے قرآن کا غلط سلط ترجمہ کر کے ہم گمراہ کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ تبلیغ میں جانے کی وجہ سے زلزلے آتے ہیں، نہ جانے کی وجہ سے. برائے کرم ان کو ہدایت کرے، اللہ ان کو ہدایت دے. یہ ہدایت خدا کے پاس. تبلیغ والے اتنے خراب نہیں ہیں جیسے آپ نے لکھا ہے. کسی ایک آدھ نے غلط بات کہی ہوگی. سونے زیورات کی زکات قیمت خرید پر ہوگی یا قیمت فروخت پر؟ جس وقت زکات نکالی جائے گی اس دن سونے کا جو باؤ بازار میں، اور اس سونے کی جتنی قیمت بازار نخ کے ادوار سے بنتی ہو،
उसके हिसाब से 2.5% कुल कीमत पर ज़कात आएगी। अगर किसी ने वालिदैन जिंदा हो और वो अपने बच्चों में जायदाद तकसीम करना चाहे तो क्या इस हालत में विरासत की तकसीम कानून बदल जाएगा या फिर वैसे रहेगा जैसे कि मरने के बाद? अल्लाह के बंदे, मरने के बाद विरासत तकसीम होती है, लड़के को दोहरा लड़की को एक खेरा, और मरने से पहले विरासत नहीं होती है, जिंदा आदमी की विरासत नहीं होती, वो हदाया तकसीम होते हैं, उसमें लड़का और लड़की बराबर है। जो औरत है घर में अकेले तरावी पढ़ती है, क्या वो तरावी मुकम्मल करके वितर छोड़ दे? हां कर सकती है, और ताज्जुद में नवाफिल के बाद वितर पढ़ ले, उनके लिए ऐसा करना बेहतर है। हजरत मेरी नानी बहुत कमजोर है, वो तमाम नमाजें बैठकर अदा करती है, हजरत क्या वो तरावी बैठकर पढ़े? 8 रकात तरावी न पढ़े, तरावी पूरी पढ़े, टेक लगाकर पढ़े, बैठकर पढ़े 8 रकात तरावी, दुश्मनाने सहाबा का प्रोपेगंडा है, इसलिए उससे वबाल आने का अंदेशा है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तावीज के बारे में क्या फरमाया, जायज कहना ना जायज? हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शिरकिया तावीज है वो ना जायज है, तो मालूम हुआ कि जो दीनी तावीजात है अल्लाह के नाम और आसमा से वो जायज है। सहसत्य में कोई ऐसी हदीस है जिसमें हो कि एक दिन में कुरान करीम खत्म करना सही है या सहाबा के फेल में से हो? इसके लिए सबूत की जरूरत नहीं है, जब मना नहीं है यही काफी है। सलात तस्बीह पढ़ना चाहिए कभी कभी। अहादीस इसकी हद दर्जे कमजोर है, बहुत सारे मुहद्दिसीन फुका ने इनकार किया है कि सलात तस्बीह का कोई सबूत नहीं है। दुरुस्त बात यह है कि उम्र में एक मरतबा या कभी कभी पढ़ी जाए, मामूल न बनाया जाए। मेरे शोर का इंतकाल हो गया, मैं अपने बहन भाइयों के साथ हज पर जा सकती हूं? जी हां। बनिस्बत तकलीफ जिसमी तरावी मस्जिद रफ्त नमी जानम आए दरखाना बरा खवातिन में करदा मीतवानम जरा कि खवातिन दर नमाज तरावी गलत भी को न। अगर आप औरतों की सरबराई में यानी आप इमाम बने, वो मुक्तदियात बने, हिजाब पर्दे का निजाम दुरुस्त हो तो पढ़ा सकते हैं। हजरत इमाम साहब जिंदा मुर्गी तोल से लेना जायज है? जिंदा हैवान तोलना जायज है, अलबत्ता मकरूह है। रोजे की हालत में गुसल करे तो गरारा कर सक जिया कर सकते हैं, गहरा ना करें, गले से पानी न उतारे। कुरान शरीफ से जहां ला की अलामत हो वहां ठहर सकते हैं, के अलावा वक्त लाजिम के अलावा ठहर सकते हैं। कुरान करीम में कोई वक्फ कहीं भी लाजिम नहीं है, सब बेहतरी के लिए। औरतों के तरावी के लिए शरी हुक्म क्या है? औरत औरतों को नमाज पढ़ा सकती है दरमियान में खड़ी होकर, फर्ज और वितर की जमात नहीं करेगी, सिर्फ तरावी की करेगी। औरतें मर्द के पीछे पढ़ सकती है जब अलायदे इंतजाम हो। कादियानी लोगों से जैद के ताल्लुकात है, हमें जैद से के ताल्लुकात रखना चाहिए, बचना चाहिए। बच्ची को कारी साहब पढ़ाने आते हैं, उनको ज़कात दी जा सकती है उजरत के अलावा, तनख्वाह के अलावा, या उनका घर तबाह हो गया है जल्दी की वजह से, अगर ये बात हकीकत है तो उनका तावन किया जाए, लेकिन ज़कात का कोरम पूरा करना पड़ेगा। तमली की शख्सी, मैं और तीनों भाइयों ने मिलकर वालदा साहबा को हज कराया। वालदा साहबा के साथ मैं हज पर गया, तीनों भाई बरसर रोजगार थे, उन्होंने अपना हिस्सा बगैर फर्ज लिए बर्दाश्त किया, लेकिन मैंने कर्ज लेकर अपना हिस्सा डाला। अब चूंकि इस साल मैं फिर अपनी बीवी को हज पर ले जा रहा हूं, अब हज के अखराजात का रकम मेरे पास अपने हैं। आपसे पूछने के पहले वाला हज मेरा फर्ज है या ये हज फर्ज है? नहीं, हज फर्ज अदा हो चुका है। पूछना ये कि बाद लोग अजान के बाद की दुआ हाथ उठाकर मांगते हैं, अजान के बाद वाली दुआ बगैर हाथ उठाए मांगना सुन्नत है, उसमें हाथ उठाने की जरूरत नहीं है। मुझे ऐन अजान के वक्त हल्की सी कयाय हुई जिससे मुंह में मिर्चों का जायका, इससे कुछ नहीं हुआ, रोजा बरकरार है। नीज रब की तारीफ करें, अगर आपका मतलब पालने वाला से है तो फिर पालने से मुराद जानदारों का भी बेजानों का सबका, रब सिर्फ एक का है क्या? रब्बुल आलमीन है, रब्बुल इंसान वल मुस्लिमीन नहीं कहा। मैं कजा उमरी असर की नमाज के बाद बस्ते में पढ़ सकता हूं? ना, लोग के सामने कजा उमरी ना पढ़ा करो, शरारते ना करो, लोगों को अपने गुनाह और जुर्म पर गवाह बना रहे हो। लोगों के सामने खड़े होकर कजा उमरी पर नहीं, ऐसी है जिस तरह गले में डोल डालकर मस्जिद में आए खड़ा हो जाए कि देखो एक मीरासी खड़ा है। दाढ़ी काटना हराम है, खबर में दाढ़ी के बारे में सवाल होगा, बिल्कुल दाढ़ी मुंडे की पिटाई हो सकती है। आपको गपशप लग रही है अभी तक? एक आदमी ने अपनी बीवी को तलाक दी है, उसके 2 बच्चे भी है, अब यह आदमी दोबारा निकाह करना चाहता है। दोबारा निकाह के लिए हलाला करवाना होगा किसी मुसलमान से, इद्दत के बाद निकाह कराए, जब वहां 3 रातें गुजर जाए फिर वो तलाक खुशी से दे और फिर इद्दत गुजर जाए, 7 महीने बाद दोबारा निकाह हो जाए।
अगर किसी इमाम के जिम्मे से जसऊ हो और आखिरी कायदे में अगर इमाम से जसऊ करना भूल जाए और दोनों तरफ सलाम फेर दे तो अब इमाम को याद दिलाने की क्या सूरत होगी? इमाम साहब को याद आ जाए, सजदा कर ले, लोग मौजूद है, दोबारा नमाज पढ़ा ले, और अगर जगह से उठा नहीं है, बात नहीं की है, तो उसी तरह से जसऊ कर ले। जेवर का वजन 10 तोला है, इसमें नगीने शामिल है लेकिन खालिस सोना तोला जाएगा। जक़ात 10 तोले पर आएगी, 7 तोले खालिस सोने पर। जब यह पुख्ता है कि तोला सोना 7 है तो जक़ात नहीं है उस पर, अगर उसके साथ 10 तोले भी नगीने उसका कोई एतबार नहीं। और जब सोना निसाब के बराबर है, कुछ नगीने हैं, तो जमा होकर तोले समझे जाएंगे। फुकहा का इस पर इत्तेफाक है कि जो चीजें अलहदा वजन मालूम है वो सोने के साथ नहीं जमा होगी, और वो जो सोना जोड़ने के लिए लाख इस्तेमाल होता है वो मजबूरन जमा होता है। शॉपिंग सेंटर में नमाज पढ़ने की जगह है, मालिक कहते हैं मस्जिद नहीं है नमाज की जगह, नफल नमाजें तहज्जुद पढ़ना जायज है, लेकिन अगर अक्सर उलमा के जवाज के कायल बरस में मस्जिद की तसल्ली, इस पर पूरा रिसाला हो चुका है। जवाज का मैं भी कायल हूं, वित्रों के बाद तहज्जुद क़ियामुल लैल नवाफिल बेहतर नहीं है, बेहतर यह है कि रात की आखिरी नमाज वितर रहे, जवाज हम भी कहते हैं। अपने बेटों की तरफ से मुश्तरक ज़कात दे सकते हैं, जी हाँ दे सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको फजर के वक्त ख्वाब में देखा कि आप हमारी मस्जिद में आए हैं और नमाज पढ़ाने के लिए आपने एक बहुत पुरनूर चेहरे वाले शख्स को आगे कर दिया। मालूम करने पर आपने बताया कि ये हजरत मौलाना मोहम्मद हुसैन अहमद मदनी है। बाद अज़म आपने मुझे थोड़ा बहुत बयान किया और चले गए। हजरत ख्वाब की बहुत मुबारक ख्वाब है, उलमाए हक से आपकी मोहब्बत और अकीदत है, अल्लाह मुबारक फरमाए। आपका बयान मेरे लिए माशाल्लाह राह साबित होता है। हजरत मैं आपसे बहुत बहुत मोहब्बत अकीदत रखता हूँ, मेरे लिए दुआ है कि अल्लाह आपको हर खैर अता फरमाए। हजरत आपने दीन फैलाने का अच्छा जी, मेरे भाई हमारे घर में सख्त परेशानी है, अल्लाह ताला उनको सेहत शिफा अता फरमाए। हजरत घर के कुछ परेशानियां हैं, अल्लाह अपने फजल से दूर फरमाए। दुआ फरमाए अल्लाह मेरे और मेरे बेटों को कर्ज से निजात दे, आमीन। अरे मुस्लिम को अल्लाह कर्ज के बोझ से छुटकारा अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, नस्तग़फिरुक अल्लाहुम्मा व नसअलुका अस्सलाम व अलआफिया। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका ला, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व अला कुल्लि शैइन क़दीर। जिनकी अमवात है अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, जहाँ बीमारान है अल्लाह सेहत व शिफा अता फरमाए, जिन पर कर्जे हैं अल्लाह उन्हें निजात अता फरमाए, इनके घरों में कारोबार में घुटन है अल्लाह अपने खजानों से वो सत और बरकत अता फरमाए, पूरे आलम के मुसलमानों की अल्लाह ताला परेशानी दूर फरमाए, ईमान और इस्लाम की सलामती बकमाल अता फरमाए, हमें रमज़ान शरीफ की अजमत अदब एहतराम बजा लाने की तौफीक रफीक फरमाए, हर नाकर्दनी कोताही कमजोरी मासी खतियात बशरियात से अल्लाह महफूज फरमाए, कदम कदम पर रमज़ानुल मुबारक के अनवार व बरकात, कुरान और सुन्नत के अनवार व बरकात, तफसीर व तराजिम जमात और खैर के बरकात अल्लाह ताला नसीब फरमाए। बार बार हमारी जिंदगी में रमज़ान शरीफ ले आए, जलजले के परेशान हालों की अल्लाह अपने खजानों से मदद फरमाए, अल्लाह अपने हाथ से उन पर रहमतों की बरकतों की आफियत की हिफाजत की बारिश फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि